Hi, I'm Rajnikant. I have started Jillotech Group of Institute, which is a software training institute located in Bhubaneswar. This institute has been started to fulfill the needs of thousands of students in modern and trending technologies like DevOps, Python, Data Science, Data Engineering, Artificial Intelligence, Machine Learning. Previously, I have started my company Jillotech Info Solutions India LLP. Later, I upgraded it to private limited company, which is now Jillotech Software Private Limited, where we are serving software services to many of corporates. Now, coming to the modern technology, the technology like C, C++, .NET, PHP are already out of markets. There is no job vacancy in the current markets. Even in Android and testing also, you don't find jobs now in current markets. And Java is the only language where still some job in markets. But soon you will not find any jobs opportunity in Java also. Why? Because अगर आप 4 साल पिछले जाओगे, तो अगर आप रिसर्च करोगे पिछले 4 साल से, आप देखोगे कि Java का जो job vacancy का जो था, उसका जो ratio था, वो धीरे-धीरे उसका graphs नीचे गिर रहा है. और उसके साथ पाइथन, डेवऑप्स, डेटा साइंस और ये आपका रोबोटिक्स हो गया, एआई हो गया, खास करके डेवऑप्स, तो इनका ग्राफ्स इंक्रीज हो रहा है एज कंपेयर टू अदर टेक्नोलॉजीज. प्रोबेबली कपल ऑफ इयर्स, मैक्स टू मैक्स 2024 तक आपको मार्केट में जावा के ऊपर भी अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगा. अकॉर्डिंग टू द सम रिसर्च इंस्टीट्यूशन, सिर्फ डेवऑप्स के ऊपर यूएस में 20 लाख का जॉब स्टिल पेंडिंग है. और उस रिश्यू के हिसाब से अगर आप देखोगे इंडिया में, तो एटलीस्ट 2 लाख से अजम करो. आने वाले 20 साल तक तो ये सारे ट्रेंडिंग टेक्नोलॉजी लाइक डेवऑप्स, पाइथन, क्लाउड कंप्यूटिंग, डेटा एनालिसिस, एआई, मशीन लर्निंग, ये सब मार्केट के ऊपर राज करने वाले. अभी मार्केट में जितने भी सारे नया प्रोजेक्ट्स आ रहा है, वो सब पाइथन में डेवलप हो रहा है. इवन इफ यू वांट टू स्टार्ट योर कैरियर इन ट्रेंडिंग टेक्नोलॉजी लाइक डेवऑप्स, डेटा साइंस, एआई, मशीन लर्निंग, you should must have basic knowledge about Python also. You must want to know who can eligible for this. You may be coming from computer background like BCA, MCA, BSc Computer Science or MSc Computer Science, BSc ITM. Or you may be from any engineering background like civil, mechanical, electrical, IT or whatever, any engineering background. If you are not coming from any of these background, you still have to learn this technology very well. कुछ इंस्टीट्यूट्स बहुत सारी गलत इन्फॉर्मेशन स्टूडेंट को दे रहे हैं. जैसे कि सपोज आप एक इंस्टीट्यूट को गए, आपने बोला कि सर आई वांट टू लर्न डेवऑप्स और पाइथन, फॉर दे आर सेइंग फर्स्ट यू हैव टू लर्न सी एंड सी प्लस प्लस. प्लीज रिमेंबर, सी एक अलग टेक्नोलॉजी और पाइथन एक अलग टेक्नोलॉजी है. देयर इज नो सिमिलैरिटीज बिटवीन टूल्स. सी और सी प्लस प्लस आर कंप्लीटली आउट ऑफ मार्केट्स. यू नीड नॉट टू लर्न सी और सी प्लस प्लस टू लर्न पाइथन और डेवऑप्स. Even they are more easier than C and C++. And still some institutes are advising कि अगर आपको Python सीखने गए तो आप ये सब चीज़ें सीखो. I don't know why they are doing this. Java is one programming language and Python is one programming language. आप जो existing language में कर सकते हो वो आप सारी चीज़ें Python में भी कर सकते हो. So आपको बाकी सारी technology सीखने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर आप Python सीखना चाहते हो. तो अगर आपको DevOps सीखना गए, just walk to our institute and learn DevOps. Give me one 8th class student, I will make him one of the best DevOps engineer. I challenge you. When you want to join an institute, what is the importance criteria you will see? Is it the infrastructure importance? Or the fees you material provide for you, importance? Or the fees, less fees or higher fees? Please remember, these are not importance. The only importance criteria is guru. Guru means your trainer. Your trainer is very important. So when you joining any particular institute, first inquiry about your trainer or about your guru, from whom you are going to learn the particular subjects. और trainer का दो qualities होना चाहिए. One is experience and another one is expertise. Experience क्या है? जैसे कि मेरे पास जो trainer है उनका 18 साल का experience है as a software trainer. वो बड़े बड़े MNC में भी काम किया है, like IBM, Accenture, उस type के MNC में भी उन्होंने काम किया है. आई डोंट थिंक किसी दूसरे इंस्टीट्यूट में इस लेवल का ट्रेनर होंगे. एटलीस्ट आवर ट्विन सिटी भुवनेश्वर एंड कटक में तो 100% नहीं होगा. सो एक्सपीरियंस इज वेरी इंपॉर्टेंस. व्हाई? बिकॉज ए एक्सपीरियंस गुरु नो हाउ टू पुट द सब्जेक्ट इन योर माइंड.
बहुत सारे इंस्टीट्यूट में क्या करते हैं ना कि सिलेबस में तो सब कुछ मेंशन कर लेते हैं बट सारी कवर नहीं करते। प्लीज़ रिमेंबर दे आर चीटिंग विद द स्टूडेंट्स। और एक मोस्ट इम्पोर्टेंस डिफरेंट है अदर इंस्टीट्यूट और हमारे बीच में, मोस्ट ऑफ द अदर इंस्टीट्यूट दे आर इस्टेब्लिश बाय बिजनेस पीपल विद द इंटेंशन ऑफ अर्निंग मनी, बट दे आर डूइंग जस्ट एक ट्रेनर को अपॉइंट करते हैं बस हो गया, दे नेवर वरीड अबाउट व्हाट द फैकल्टी इज डूइंग इन द क्लासरूम्स। बट द जिलोटेक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट वाज इस्टेब्लिश बाय मी, जिसको पता है कि स्टूडेंट्स की नीड्स क्या होती है, बिकॉज आई बिलोंग्स टू ए स्मॉल विलेज ऑफ उड़ीसा। आई नो जब हम एकेडमी कंप्लीट करके मेट्रो सिटीज लाइक बेंगलोर, पुणे, हैदराबाद, मुंबई को आते हैं जॉब सर्च करने के लिए, टेक्नोलॉजी तो होता ही नहीं है। अगर टेक्नोलॉजी होता भी है, मैं ये नहीं बोल रहा कि टेक्नोलॉजी हर किसी के पास नहीं होता है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स के पास टेक्नोलॉजी होता नहीं है, और जिनके पास भी टेक्नोलॉजी है उनको डर लगता है क्योंकि उनका कम्युनिकेशन, क्योंकि हम कोस्टल से बिलोंग करते हैं, ईस्टर्न जोन से बिलोंग करते हैं, उड़ीसा पीपल, तो हमारा अंग्रेजी कम्युनिकेशन इतना अच्छा नहीं रहता है, हिंदी में भी हम सही नहीं रहते, तो हम क्या करते हैं जब इंटरव्यू को फेस करने के लिए जाते हैं तो हमको डर लगता है क्योंकि हमारा कम्युनिकेशन इतना अच्छा नहीं है, स्टेज करेज नहीं रहता है, डर लगता है। तो जो भी ड्यू टू लैक ऑफ कम्युनिकेशन स्किल्स और स्टेज करेज तो हमको इंटरव्यू क्रैक करने में बहुत इश्यू होता है। ये सब मुझे पता है क्योंकि ये सब मेरे साथ भी हुआ है। सो हम अपने इंस्टीट्यूट में अच्छे एक्सपीरियंस गुरु से टेक्नोलॉजी तो सिखाएंगे, लेकिन उसके साथ आपका सॉफ्ट स्किल भी इम्प्रूव करेंगे, आपका प्रेजेंटेशन स्किल को भी इम्प्रूव करवाएंगे, जिसमें आपका कम्युनिकेशन इम्प्रूव होगा। एक्सपीरियंस एचआर से आपका मॉक इंटरव्यूज कंडक्ट करवाएंगे जिससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, डर नहीं लगेगा जब आप लाइव इंटरव्यू दोगे, नर्वस नहीं फील होगा। क्योंकि हमारा पहला और आखिरी मोटो ये है कि हमारे पास जो भी ट्रेनिंग लेगा, जो भी स्टूडेंट हमारे पास ट्रेनिंग लेगा, हम उनको अच्छे पैकेज के साथ अच्छी कंपनी में प्लेस करवाएंगे। इसलिए हम स्टूडेंट्स को 100% जॉब एश्योरेंस नहीं देते हैं बल्कि हम उनको 100% जॉब गारंटी देते हैं। सो इफ यू वांट टू बिकम ए डेवऑप्स इंजीनियर और फुल स्टैक पाइथन डेवलपर, प्लीज कॉन्टैक्ट अस, काइंडली चेक आउट आवर डिस्क्रिप्शन। थैंक यू।